हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। दोस्तों आज मैं दो एप्लीकेशन लाया हूँ जिसे इस्तेमाल करके आप रिंगटोन सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन का। उसमें बहुत सारे रिंगटोन्स हैं, अलग अलग फ़नी भी है, म्यूजिक भी है, बहुत तरह के हैं, बहुत सारे टोन्स है उसमें जिसे अपना फ़ोन का रिंगटोन बना सकते हैं। ठीक है, तो पहले मैं एप्लीकेशन में बताया था आप लोगों को। प्ले स्टोर में जाएंगे और टाइप करेंगे हाई फैंटेसी साउंड बोर्ड। ठीक है, इसमें सबसे ऊपर वाला ही डाउनलोड करना है आपको, ये नीचे वाला नहीं। ओपन कर लीजिए, मैं ओपन कर लेता हूँ। मैं देखिए ये डाउनलोड करना है, ऐसा ही इंटरफेस से एप्लीकेशन का आएगा प्ले स्टोर में। ठीक है, ओपन कर लेता हूँ। देखिए अंदर का इंटरफेस इस तरह नहीं आएगा क्योंकि मैं पहले से ओपन कर रखा था। ठीक है, ये आ गया मेन। ठीक है, इसमें अलग अलग यहाँ क्लिक करके अलग अलग आप कैटेगरी चुन सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं, इस एप्लीकेशन में यहीं तक है, ये नीचे नहीं अभी आया है। शायद अगले अपडेट में कुछ दिन बाद आ जाए, इसमें सारे में पूरे भर जाए। इसमें बहुत काफ़ी नीचे तक है, लेकिन इनमें से साउंड जो है आपको मिलेंगे यहीं तक मिलेंगे। इसके क्लिक करेंगे तो इसमें कुछ नहीं है, खाली यही है। ये SIFI लिखा है, यहीं तक है। इसके ऊपर ये, जिसे मैं इसमें क्लिक करता हूँ, मैं देखें यहाँ से स्टॉप कर सकते हैं। मैं हेडफोन लगा रखा हूँ इसलिए पूरा साउंड नहीं आ रहा होगा। ठीक है, इसमें बहुत सारे हैं। लफिंग का है। ठीक है, आप अगर आप अपने फ़ोन को, जैसे कि ये पसंद आया, अगर इस पर क्लिक करके होल्ड रखना है, होल्ड करके रखेंगे तो आ जाएगा इस पर रिंगटोन सेट करने का। यहाँ से नोटिफिकेशन सेट कर सकते हैं, रिंगटोन सेट कर सकते हैं, ADD फेवरेट कर सकते हैं। ठीक है, फेवरेट कर देंगे तो एक ही जगह रहेगा, आसानी से मिल जाएगा। ठीक है, इसमें इसको चलाने का है, लेडीज का है। सबसे ऊपर वाले में चलते हैं, कैसा है डिसम। देख रहे हैं, यहाँ से अलग अलग चुन सकते हैं आप। म्यूजिक भी है इसमें, शायद ये रहा म्यूजिक। इसमें 3 ही है, म्यूजिक वाला ज़्यादा नहीं है। साउंड क्लिप है ज़्यादा, वो साउंड इफेक्ट है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। ठीक है, ये तो हो गया पहला नंबर एप्लीकेशन। अब चलते हैं दूसरे में। ठीक है, दोस्तों तीसरे के लिए चलेंगे। प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें भी सबसे ऊपर वाला है ये। ठीक है, सबसे ऊपर वाला है। ये नीचे भी है लेकिन ये डाउनलोड नहीं करना है, ये ऊपर वाला ही डाउनलोड करना है। ठीक है, ओपन कर लेता हूँ। मैं से पहले से मैं डाउनलोड कर लिया हूँ। देखिए ये जितने भी लाल दिख रहा है ना, ये वाला जो लव का सीन है, ये लाल वाला, ये मेरा फेवरेट है, मैंने पसंद कर रखा है। अभी नीचे देखेंगे, ये सारी फेवरेट वाला लिस्ट है। ये कैटेगरी में जाएंगे तो ये यहाँ भी अलग अलग कैटेगरी है। ठीक है, यहाँ पे अलग है, यहाँ पॉपुलर में है। ठीक है, यहाँ न्यू है।
ठीक है दोस्तों, तो मैंने फेवरेट फीचरेट में चलता हूँ और यहाँ पे जो मैंने पसंद कर रखा है उसको सुना देता हूँ मैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो बंद हो जाएगा। इसको जैसे वो हम पिछले एप्लीकेशन में बताया, पहले वाले में, इसको होल्ड करके रखना है। नहीं, यहाँ होल्ड करके नहीं होगा, यहाँ 3 डॉट जो बना हुआ है इस पर क्लिक करेंगे। ये देखिए, ये रिंगटोन सेट करने का आ गया है। यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। यहाँ से सेट हो जाएगा। और भी सुना देता हूँ आप लोगों को। मैंने हेडफोन लगा रखा है दोस्तों, तो साउंड कम आएगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आप लोग जैसे कि फीचर ये फेवरेट है और मैं फ्यूचर में गया था, ठीक है। अगर जैसे रेड कलर ये बना हुआ है, ये अगर आपको टोन पसंद है तो यहाँ क्लिक कर दीजिए, ये यहाँ आ जाएगा, फेवरेट में आ जाएगा, ठीक है। ये मैंने सारे अपने पसंद के चुन रखे हैं तो इसलिए यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। देखिए, यहाँ से रिंगटोन बना सकते हैं इस गाने को, ठीक है। और दोस्तों इसमें एक और ख़ासियत है इस एप्लीकेशन का कि आप इसमें लॉगिन करके आप खुद भी इसमें साउंड क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। ये देख रहे हैं ऑप्शन, यहाँ लॉगिन करना है, उसके बाद इसमें जाना है क्रिएट प्राइवेट साउंड में, तो यहाँ पे आप गाना क्रिएट कर सकते हैं अपने पसंद से, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक बाय बाय, गुड नाइट।